अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो सब। वेलकम टू अनदर वीडियो ऑफ टेजर केस। तो आज हम बात करने वाले हैं पीएम इमरान खान के न्यू प्रोग्राम, जहां वो पाकिस्तान की आवाम के लिए जॉब्स एंड अ गुड इमेज ऑफ पाकिस्तान क्रिएट करेंगे। एंड इस एम में उनको हर कोई सपोर्ट कर रहा है। तो रिसेंटली कुछ पाक यूट्यूब कम्युनिटी से भी कुछ कंटेंट क्रिएटर्स को पीएम हाउस इन्वाइट किया गया, जिनमें मुबीन मुजम्मिल, दानियल शेख, फैसल इकबाल, मुजम्मिल हसन, मानसल्स, हमाद और कशन वगैरह शामिल थे। सो इनको बुलाकर एक मीटिंग भी की गई एंड एक दूसरे के आइडियाज भी एक दूसरे के साथ शेयर किए गए। एंड इस एम को पूरा करने के लिए इमरान खान का बहुत से लोग भी साथ दे रहे हैं। स्पेशली गूगल की सीनियर एग्जीक्यूटिव तानिया एर्दोस ने भी गूगल छोड़कर पीएम इमरान खान के साथ देने का फैसला किया एंड उन्हें डिसाइड किया कि अब वो पाकिस्तान के लिए काम करेगी। एंड उसके इस फैसले को बहुत से लोगों ने अप्रिशिएट भी किया। तानिया एर्दोस एक ट्वीट में भी कहती है कि थैंक यू पीएम इमरान खान एंड जहांगीर तरीन फॉर गिविंग द opportunity to contribute back to Pakistan with everyone's support. We will inshallah make #digital Pakistan vision our reality. As the PM says, घबराना नहीं आपने। So wish you all the best to Tania Erdos and other content creators. तो चलिए अब नेक्स्ट स्टोरी के बारे में बात करते हैं। तो नेक्स्ट स्टोरी है चेन के एंड यंगस्टर्स की तरफ से। इन दिनों काफी सीन हुए इनके बीच और काफी जगह एक दूसरे को ट्रोल भी किया गया। तो सबसे पहले मैं आपको एक वीडियो दिखा देता हूँ जहाँ चेन के यंगस्टर्स को ट्रोल कर रहे हैं एंड बता रहे हैं कि इनकी आपस में फिर से सुलह हो गई। तो मैं आपको वो वीडियो भी दिखा देता हूँ, बट मैं ये क्लियर कर दूं कि सुलह नहीं हुई है, जस्ट ट्रोल किया जा रहा है। तो आप ये वीडियो खुद देख सकते हैं। मैंने बात की, यूनिस से सुलह हो गई है। बहुत हम लोगों ने कश मचा दी थी। भाई अपना ये भी देखो, ये भी भाई अंजुम भी आए हुए साथ हमने सब सुलह हो गई है। सुलह हो गई है, लड़ाई हो गई खत्म। देखो दोनों के पास अपने जहाज भी है। चलो एक लाइव परफॉर्मेंस होने लगी है नादिर भाई के साथ, आ जाओ। ये दोस्ती की निशानी है, रिकॉर्ड है ना, रिकॉर्ड दोस्ती भाइयों की। भाई है, भाई है, भाई है, भाई है। दोस्ती दोस्ती भारी है, भारी है, भाई है, भाई है, भाई है, भाई है, भाई है। ओजी ओजी बिल्कुल एंड इसी पोस्ट के कमेंट सेक्शन में तलहा यूनुस भी कमेंट करते हैं। तो खुद देख सकते हैं आपके चेन के एंड तलहा यूनुस एक दूसरे को क्या कह रहे हैं। और जैसे कि आप सबको पता है कि चेन के एंड सनी खान दुरानी ने अपना कॉन्सर्ट रखा था एक कैफे में एंड उसी जगह तलहा यूनुस एंड रमीश ने भी अपना मीट एंड ग्रीट रखा। दोनों की लोकेशन भी सेम थी एंड टाइमिंग डे भी सेम था मीट एंड ग्रीट एंड कॉन्सर्ट का। बट अनफॉर्चुनेटली चेन के ने अपनी इंस्टा में आकर कहा कि लाहौर में ब्लास्ट हुआ है एंड सिक्योरिटी रीजन की वजह से वो कॉन्सर्ट डिले कर दिया गया है, बट एग्जैक्ट डेट अनाउंस नहीं की कि वो दोबारा कॉन्सर्ट कब करेंगे। अस्सलाम वालेकुम यार, ये लाहौर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी अनाउंसमेंट थी। सबसे पहले तो मैं दिल से सॉरी करना चाहूँगा सारे लोगों को जिन्होंने कॉन्सर्ट का प्लान किया था, और मुझे वाकई में बहुत ज़्यादा अफसोस है। लोगों में ज़्यादा मुझे अफसोस है। कोई ना पैसों का अफसोस है ना बुकिंग्स का अफसोस है, कोई दुख नहीं। और सबसे ज़्यादा मुझे दुख ये है कि फैंस और फॉलोअर्स डिसअपॉइंट हुए हैं। और वजह हम अभी बता दें कि क्या वजह थी कॉन्सर्ट कैंसिल करने की। लेकिन मैं पहले अपोलोजाइज करना चाहता हूँ सारे लोगों से। और अभी कॉन्सर्ट कैंसिल हुआ है लेकिन पोस्टपोन हुआ है, आगे हम करेंगे कॉन्सर्ट। और सनीप भी बता देगा। बेसिकली मसला सिर्फ इतना था कि 2 दिन पहले लाहौर के अंदर एक ब्लास्ट हुआ है, एक इवेंट के अंदर ही ब्लास्ट हुआ था, जिसकी वजह से हमारी एनओसी को डिले किया जा रहा था ड्यू टू सिक्योरिटी रीजंस। और हमारे पास सारे सिग्नेचर्स थे, सिर्फ एक सिग्नेचर हमें लेना था और उस एक सिग्नेचर के पीछे हमें फिराते रहे क्योंकि वो सिक्योरिटी रीजंस की वजह से हमें वो नहीं दे रहे थे वो। तो अब बेसिकली सीन यही था कि हमारे पास और कोई ऑप्शन बचा नहीं था। हम जितना अपने ओन पे कर सकते थे, हम जितना ट्राई कर सकते थे हम उस लेवल तक गए हैं, लेकिन वो पॉसिबल नहीं था। तो आपसे ज़्यादा मेरे ख्याल से इस टाइम पे हमें, जितना आप लोगों को गुस्सा और जितना आप लोगों को जो है वो डिसअपॉइंटमेंट हुई है, उससे ज़्यादा हमें हो रही है, क्योंकि हमारे ऊपर भी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी काफ़ी सारे लोग। और हम लोग एक्साइटेड थे यार, हम बहुत एक्साइटेड थे यार, हम बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे। तो हम इसके बाद जो है जब ये वीडियो खत्म होती है, हम इवन वो एनओसी की कॉपी लगा देंगे। ये एनओसी हम इसकी कॉपी लगा देंगे कि आप लोगों को पता हो कि कोई इस तरह का कोई और मसला नहीं था, सिर्फ एनओसी की वजह से। क्योंकि हम जिस वेन्यू पे कर रहे थे वहाँ 1-2 लोगों ने और भी ट्राई किया इवेंट करने की, लेकिन उनके भी इवेंट अलाउ नहीं किए गए।
क्योंकि ये सारा प्रॉब्लम चल रहा है। सिक्योरिटी रीजंस के आगे इमरान खान ने अभी रूल्स चेंज कर दिए हैं। यही है कि हमारे कंट्रोल में नहीं था, हम जहां तक जा सकते थे हम खुद जो है वो जहां तक हम खुद थानों में और ऑफिशियल्स के ऑफिसेज में हम दोनों खुद फिरते रहे, मतलब आखिरी हद तक, क्योंकि हम नहीं चाहते थे कि हमारे फैंस सफर करें। तो अगेन वी अपोलोजाइज और इंशाल्लाह ये होगा, जरूर होगा और इंशाल्लाह ज्यादा बड़ा होगा, मतलब ये ज्यादा बड़ी लेवल पे हम लोग इंशाल्लाह करेंगे इंशाल्लाह। तो डिसअपॉइंट नहीं होना, डिसहार्ट नहीं होना, जल्दी मिलते हैं। वो पता क्या एक आखिरी बात हो जाती है यार, मेरे ख्याल से ग्रो हो रहे हैं और मतलब हो जाता है, इस तरह के मिसहैप्स होंगे आगे भी बहुत होंगे। तो अगेन आई एम वेरी वेरी सॉरी जो भी सब चीजें हुई हैं, और जिन जिन लोगों ने पासेस लिया हम सारी लिस्ट हमारे पास है, सही है। जरूर हम सबको एक स्पेशल चीज में सोचे, जिन लोगों ने पासेस अभी लिए थे उनके लिए मैंने भी चीज सोची जो मैं वहां पे भी बताऊंगा जब भी इवेंट होगा ना, डेट सारी आउट करेंगे। बाकी इंशाल्लाह। तो इसी पोस्ट को तलहा अंजुम शेयर किए एंड कहे कि चैन के तलहा यूनुस और रमीज के मीट एंड ग्रीट की वजह से कॉन्सर्ट कैंसिल किया। तो इसी के जवाब में सनी खान दुरानी ने ये क्लियर किया कि हम डरे नहीं एंड इंस्टा में वीडियो डालकर ये क्लियर करते हुए अपने फैंस को कहा कि सेकंड बात जो मैं करना चाहता हूँ वो ये है कि यार कुछ लोग हैं जो यहाँ पे जो है वो अभी भी उसको कैश आउट कर रहे हैं। अफसोस की बात है, एक ब्लास्ट हुआ है, किसी की डेथ हुई है और वो सारा, और वो उसको दिखाना चाह रहे हैं कि हम कोई बहुत बड़े गैंगस्टर्स हैं और हमने एक मीट एंड ग्रीट का वो लगा के जो है हमने वो कर दिया है, हमने किसी का इवेंट कैंसिल करा दिया है। तो उनके लिए आप लोग जाके उनसे कंफर्म करो, उनका अपना इवेंट भी नहीं हुआ, ठीक है, उनके अपने इवेंट की भी उनको इजाज़त नहीं मिली, जो कि अगर जो है हमारा एनओसी क्लियर हो जाता तब भी नहीं मिलनी थी क्योंकि जगह रिजर्व थी। लेकिन जो कि अगर आपने कंफर्म करना है तो आप जाके पीरूज कैफ़े से कंफर्म कर सकते हो ये बात। खैर, सेकेंडली उनका अपना भी उनको इजाज़त नहीं मिली ड्यू टू सिक्योरिटी रीजंस, और जो कि वो एड्रेस नहीं करेंगे, लेकिन वो आके इंस्टाग्राम गैंगस्टर्स बन के ये बता रहे हैं कि ये हमने करवाया है और हम बहुत कूल हैं। तो गाइज प्लीज़ ग्रो। आपके जो बॉयज़ जो हैं जो आके इंस्टाग्राम पे क्लेम्स मार रहे हैं ना, उन्हें जब सोर्सेज के थ्रू कॉल करवाई गई है और उनसे पूछा है कि आप क्लेम क्यों कर रहे हैं इंस्टाग्राम पे कि यार आपने कैंसिल करवाया है, तो बॉयज़ फुल नहीं सर, हमने तो ऐसी स्टोरी इस वजह से हमने लगाई नहीं, हम स्टोरी हटवा देते हैं, हमने तो ऐसी कोई बात ही नहीं किया है। फुल ना, मतलब कॉल्स पे लूसी हो जाते हैं, स्टोरीज पे आके गैंगस्टर बनते हैं। तो अभी भी जो इनके जो फैन बॉयज़ हैं जिनको लगेगा कि यार ये बात झूठ है और ये वो लोग सच बोल रहे हैं, आंखों से पट देखो, सही है। और अगर इनकी कॉल्स, आई कीप माई कॉल रिकॉर्ड्स वेरी क्लियर, ठीक है, सबके कॉल रिकॉर्ड्स मेरे पास पड़े होते हैं, बड़ी क्लियर सी बात है। सो अगर ये फिर भी झूठ बोलें और क्लेम करें तो मैं वो शेयर कर दूंगा। एंड नेक्स्ट स्टोरी के बारे में बात करते हैं। तो नेक्स्ट स्टोरी भी यंग स्टार्स की तरफ से है। तलहा यूनुस ने अपने डिस ट्रैक ब्लैक पैंथर पे कंप्लीट कर लिए हैं 1 मिलियन ऑर्गेनिक व्यूज। सो ये डिस आप सबको पता है कि लियारी अंडरग्राउंड के लिए था एंड आई थिंक द पाकिस्तान फर्स्ट डिस ट्रैक जिस पे 1 मिलियन कंप्लीट हो चुके हैं। एंड तलहा अंजुम ने भी अपने न्यू शॉर्ट फिल्म का एक पोस्टर भी शेयर किया, बट अभी तक तो डेट अनाउंस नहीं की, बट जैसे ही डेट अनाउंस होंगी तो मैं आपको अपनी अपकमिंग वीडियोज में बता दूंगा। तो अब बात करते हैं हम नेक्स्ट स्टोरी के बारे में। तो नेक्स्ट स्टोरी है शुएब अख्तर की तरफ से। जैसे कि आप सब लोगों को पता है कि यूट्यूब हर साल एक रिवाइंड वीडियो बनाता है जहां वो टॉप 10 कॉमेडी क्रिएटर्स लाइक फिल्म क्रिएटर्स, कुछ भी जो टॉप 10 में होते हैं क्रिएटर्स, उनकी वीडियोस थोड़ी दिखाते हैं, यानी कि टॉप 10, 9, 8, 7। सेम एज इन टॉप 10 लिस्ट में, कंटेंट क्रिएटर की लिस्ट में शुएब अख्तर का भी नाम आया है। एंड ये यूट्यूब की हिस्ट्री में पहली बार हुआ है कि किसी पाकिस्तानी कंटेंट क्रिएटर का नाम आया हो। सो इट्स अ ह्यूज सक्सेस फॉर शुएब अख्तर, आल्सो फॉर पाकिस्तान का नाम जस्ट बिकॉज शुएब अख्तर की तरफ से ही यूट्यूब की रिवाइंड में आया है। रिसेंटली मुनीब ने एक मीम्स बनाई थी दीपक कलाल के बारे में, एक फनी मीम्स थी जिस पे कैरी मिनाटी भी एक वीडियो में रिएक्ट किए, जहां कैरी उनके दीपक कलाल वाली वीडियो पे रिएक्ट किए। तो मैं आपको वो मीम भी दिखा देता हूं। भाई तो अब
थोड़ी इंडियन यूट्यूब कम्युनिटी से रिलेटेड भी बात कर लेते हैं। तो हम सबसे पहले बात करने वाले हैं एमी वे के बारे में। तो एमी वे एंड सेलिना का एक सॉन्ग आया था एंड सॉन्ग का नेम था लीन ऑन, जो कि ग्लोबली अब टॉप 5 में आ चुका है एंड जिसे एमी वे खुद अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी में शेयर किए। नाउ वी आर इन टॉप 5 लिस्ट ग्लोबली। तो चलिए अब नेक्स्ट स्टोरी के बारे में बात करें। तो नेक्स्ट स्टोरी है अमित भड़ाना की तरफ से। तो अमित भड़ाना की वीडियो भी यूट्यूब रिवाइंड की टॉप 10 कॉमेडी क्रिएटर्स की लिस्ट में आई एंड जो टॉप 10 की फर्स्ट 2 वीडियोस थी वो अमित भड़ाना की थी, जिसे वो अपनी इंस्टा स्टोरी में भी शेयर किए। आई नो कि इंडियन न्यूज काफी थोड़ी है, बट मैंने देखा कि बाकी क्रिएटर्स जो थे उन्होंने ऑलरेडी कुछ न्यूज कवर कर ली थी, सो मैंने वही कवर किया जो न्यू लगा मुझे। तो चलिए अब थोड़ी इंटरनेशनल न्यूज के बारे में बात कर लेते हैं। तो हम बात करने वाले हैं ब्रदर नेचर के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको उनका इंट्रो करवा देता हूँ, अगर आप उनको नहीं जानते। ब्रदर नेचर एक यूट्यूबर नहीं है, एक्चुअली ही इज अ सोशल मीडिया स्टार। वो अपनी इंस्टा ट्विटर वगैरह में कुछ पिक्चर पोस्ट करते हैं जानवरों के साथ, यानी कि उनका एनिमल्स के साथ बिहेवियर या उनके लिए प्यार काफी ज्यादा है। तो इसी बात से वो काफी फेमस है एंड इसी वजह से उनका नाम भी ब्रदर नेचर रखा गया। तो रिसेंटली उनके साथ एक एक्सीडेंट हुआ। तो लास्ट टाइम वो किसी पिज्जा शॉप गए थे एंड वहां उन्हें कुछ लोग मिलकर मार रहे थे एंड उनको किसी ने नहीं बचाया। तो मैं आपको वो पहले वीडियो दिखा देता हूं जहां उन्हें लोग मिलकर मार रहे हैं। तो इसी बात को वो अपनी ट्वीट में भी कहे कि आई नो देयर इज अ वीडियो आउट ऑफ मी गेटिंग जंप्ड, एवरीवन इन द पिज्जा शॉप लिटरली जस्ट वॉच्ड विद देयर फोन्स आउट एंड डिड नथिंग। ओह वेल। सो बेसिकली वो ये कहना चाह रहे हैं कि पिज्जा हट में जब मुझे मारा जा रहा था, लोगों ने बजाय मुझे बचाने के या मेरी साइड लेने के अपने फोन्स निकाले एंड वीडियो शूट करना स्टार्ट कर दिया। सो वो शायद इस बात से काफी हर्ट हुए, सो दैट्स व्हाई ब्रदर नेचर ने ये ट्वीट किया। बट बाद में जब इन्वेस्टिगेशन वगैरह करके जिन्होंने ब्रदर नेचर को मारा था यानी अटैकर्स, उनसे पूछा गया तो उनका कहना था कि वो आर्गुमेंट्स वगैरह कर रहे थे फजूल की एंड बाद में अटैकर्स का कहना है कि वो अटैकर्स को डेड मैन ये कह रहे थे। सो इसके 2 मतलब निकलते हैं, एक तो डेड मैन यानी मुर्दा आदमी और दूसरा डेड मैन मतलब कि कमजोर या नकारा। सो अटैकर्स को शायद इसी बात का गुस्सा है एंड सो उन्होंने ब्रदर वी को काफी ज्यादा मारा। सो गाइज आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि आपको ये न्यूज अच्छी लगी होगी और अगर आपने कोई न्यूज मुझे सबमिट करनी है तो फर्स्ट लिंक इन द डिस्क्रिप्शन, वहां से जाकर आप हमें फटाफट से न्यूज सबमिट कर सकते हैं। और अगर आप इस चैनल पे न्यू है तो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब कर दो यार। आज यूट्यूब एंड अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से रेगुलरली वीडियोस अपलोड करता रहूंगा। सो ये वीडियो डिले अक्सर इसलिए हो जाती है जस्ट बिकॉज के मुझे न्यूज वगैरह एग्जैक्टली नहीं मिलती। सो अगर आप न्यूज सबमिट करना चाहते हैं तो फर्स्ट लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाकर आप न्यूज भी सबमिट कर सकते हैं। अपना ख्याल रखिएगा। टिल द नेक्स्ट वीडियो, अल्लाह हाफिज, बाय बाय।